हेलो मैकेनिक भाइयों और मेरे दोस्तों, आज मेरा पास है देखिए FZ Fi 2.0 FZS। इसका क्लच प्लेट ख़राब हो गया, तो क्लच प्लेट कैसे रिप्लेस करें आज आप लोगों को हम बताएंगे। देखिए ये पहले वाला क्लच सेंट्रा, देखिए कितना घिसा है अंदर में, देखिए साइड अंदर में खा दिया, तो इसको चेंज करना पड़ेगा, इसको भी चेंज करना पड़ेगा। क्लच हब सेंटर को देख के आप लोगों को तो माइंड में आ चुकी होगी क्योंकि क्लच प्लेट पूरी तरह से ख़त्म हो गया। तो अभी क्लच प्लेट को नया लगाएंगे, क्लच हब सेंटर को भी नया लगाएंगे, तो चलिए लगाता हूँ। देखिए क्लच हाउसिंग को हम लगा दिया, ये बिना किक का गाड़ी है, किक नहीं है इसमें। तो अभी क्लच प्लेट लगाएंगे, क्लच हब सेंटर क्लच प्लेट लगाएंगे। तो देखिए पहले वॉशर लगेगा, सॉरी पहले हाउसिंग लगेगा, बाद में एक वॉशर। देखिए अभी क्लच प्लेट लगेगा, ये देखिए नया वाला, ये देखिए नया क्लच हब क्लच सेंटर क्लच प्लेट। तो इसको इंस्टॉल करता हूँ। तो देखिए क्लच हब को लगा दिया, अभी इस पर लगेगा एक वॉशर जो कि लॉक सा बना होता है। ये देखिए एक वॉशर ऐसा बैठेगा, ये बैठा दिया, अभी नट लगेगा 19mm का नट ये लगेगा। तो इसको टाइट करने के लिए एक पुला रहता है जो कि हर मैकेनिक के पास नहीं होता है, ये है मेरा पास है ये पुलर, इसके मदद से हम टाइट करेंगे इसको। ये ऐसे लगाना है, देखिए ऐसे लगाना है। तो चलिए इसको टाइट कर लेता हूँ। तो इसको टाइट कर दिया, देखिए अभी क्लच प्लेट लगेगा भाई हमारा, ऐसे एक प्रेशर प्लेट लगेगा, जो प्रेशर प्लेट का धाग होता है ना, एक लेवल सेट होता है और एक बिना लेवल सेट होता है, तो लेवल सेट ऊपर की तरफ रखना है ऐसे, फिर क्लच प्लेट देखिए सॉरी यार सिंगल हैंडेड हूँ, थोड़ा सा टाफ हो जा रहा है। तो लगा दिया, अभी देखिए सेंट्रल लगेगा जो कि इसमें टाइमिंग नहीं होता है, खास करके यामाहा में टाइमिंग होता है जो एक डॉट सा बना होता है क्लच में लिब्रो में। तो इसमें एक बॉल लगेगा, एक एक्सेल है अंदर में, अभी बॉल लगाना पड़ेगा, बॉल लगा के बाद में लगाएंगे। देखिए ये बॉल लगेगा, तो इसको अंदर में घुसा दिया, तो इसको लगाएंगे, लग गया। अभी इसका स्प्रिंग लगेगा, फिर क्लच को एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्प्रिंग को टाइट कर लेता हूँ। तो हमने पूरा बोल्ट को टाइट कर दिया, अभी इसका कवर लगा देंगे, हो जाएगा, ये एडजस्ट हो गया, क्लच को एडजस्ट कर दिया, अभी कवर लगा के कस्टमर को डिलीवर कर देंगे भाई। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।